Hello everybody. Today we'll talk about economics third chapter of class 10th, money and credit. The students, you know, this chapter has been divided into two parts in your NCERT. Pehla part aapka money and dusra part hai aapka credit. So the students, in this video we will talk about the money and in the next video we will talk about the credit. So the students, first of all we should know that what is the need of money, or we can say what was the need of money and what was the situation which created the demand of money. Akhir kaun si aisi cheez thi jisne money ko lane ke liye majboor kiya aur money ki zarurat hame kaise padi. Usse pehle dear students hum ye samajhna padega, what is barter system. So barter system means the exchange of goods for the goods, right? किसी वस्तु के बदले वस्तु का आदान प्रदान, उसे बार्टर सिस्टम के नाम से जानते हैं. हिंदी में इसे विनिमय प्रणाली के नाम से जानते हैं. स्टूडेंट्स, यू नो इन द अर्लियर टाइम व्हेन देयर वाज नो मनी एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज, सो एट दैट टाइम वी यूज्ड टू फॉलो बार्टर सिस्टम, राइट? दैट मीन्स अ पर्सन हैविंग वीट, यू नो, they can exchange, and they used to exchange their, you know, wheat with a person having rice, right? So that system was known as barter system, right? So this was, but dear students, this has a drawback also. This barter system had a drawback also, right? And what was the drawback of barter system? That was the lack of double coincidence of wants. Now what is this double coincidence of wants? That, as name suggests, double coincidence. That means कि दो आदमी को एक साथ किसी चीज के आदान प्रदान के लिए तैयार होना पड़ता था. That means suppose if I have a pen, right, and you have a book, so if we want to exchange the goods, that means it was a condition that we should have the double coincidence of wants. That means ये बिल्कुल ज़रूरी था कि आपको पेन की ज़रूरत होती और मुझे बुक की ज़रूरत होती, तो मैं आपको अपना पेन दे देता और आप अपने मेरे को बुक दे देते, और वी वुड एक्सचेंज आर, यू नो, प्रोडक्ट्स. बट ऐसा ये परिस्थिति को ढूंढना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल होता था, एंड दैट इज़ वाई दिस वॉज अ बिग प्रॉब्लम ऑफ डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स. द स्टूडेंट्स, अपार्ट फ्रॉम दैट देर वॉज द लैक ऑफ स्टोरेज फैसिलिटी ऑल्सो, राइट? दैट मीन्स अ पर्सन हैविंग, यू नो, बार्टर सिस्टम में पहले क्या था कि बहुत बार लोगों के पास, लोग पैसे के फॉर्म में एनिमल्स को, कैटल्स को मनी मानते थे, राइट? तो आप ये बताओ कि क्या वो मनी कैटल्स को 10 साल के लिए रख सकते थे क्या? ऑब्वियसली बात है, उसका डेप्रिसिएशन तो हो जाता. तो ये भी प्रॉब्लम्स था जिसकी वजह से लोगों को जो है वो मनी का, लोगों को मनी की जरूरत होने लगी. दैट वॉज द सिचुएशन डियर स्टूडेंट्स. नाउ बाय द वे, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ मनी? Anything that act as medium of exchange, वो कोई भी चीज़, right, which has the, you know, characteristics of medium of exchange, right, or has the storage value. मैंने बताया अभी आपको, right, जिसको हम store कर सके, like rupees, like currency, like notes, right, etc. Right, as for example, paper notes, coins, demand deposits and the checks. Right, so these are basically, you know, money. Now dear student, paper notes आप सब जानते हैं, coins भी आप सब जानते हैं. एक नया term है आपके लिए, demand deposits. So what is demand deposits dear students? You know, demand deposits means when we deposit our money in our account with bank, जब हम अपने पैसे को अपने bank में deposit करते हैं, so हमारे पास एक right होता है कि हम उस पैसे को, you know, in a short notice we can withdraw that amount, right? So we can withdraw our deposit with demand of our needs. That is why it is known as demand deposits. So the rupees or the amount which we have deposited in our bank account, we can withdraw that amount, right, on our demand, or the, you know, need of our demand. That is known as demand deposit. कहने का मतलब कि आपने अपने account में पैसा जमा किया, right, और उस पैसे को आप जब चाहो in a short notice आप उसको निकाल सकते हो. That is known as demand deposit. It is just equivalent to cash. राइट? एंड अदर चेक, आप जानते हैं कि चेक हमारा है. नाउ चेक का क्या डेफिनेशन होता है, आपके एनसीईआरटी में भी दे रखा है, आप देख लेना एक बार. अ चेक इज अ पेपर इंस्ट्रक्टिंग द बैंक टू पे अ स्पेसिफिक अमाउंट फ्रॉम द पर्सन अकाउंट टू द पर्सन इन हुज नेम
द चेक हैज बिन मेड, जिसके नाम पर चेक दिया गया है और चेक पर जिसका नाम रिटन है उसके अकाउंट पर जिसने चेक दिया है उसके अमाउंट से उतना पैसा ट्रांसफर कर दिया जाए, दैट इज नोन एज चेक, राइट। सो दीज आर बेसिक। नाउ डियर स्टूडेंट्स, मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ करेंसी क्या है? मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ करेंसी एज यू नो प्लास्टिक मनी इज ऑल्सो द मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी, जैसे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, राइट, नोट्स यू नो, क्वाइंस यू नो, राइट, और एनीथिंग। और ध्यान रहे, मनी की अगर हम लोग बात करें तो अगर आप देखेंगे आज के जितने भी मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ मनी हैं, करेंसीज हैं, दे डोंट हैव देयर ओन वैल्यूज। सपोज आप ये मानो कि अगर 10 रुपए का नोट है, जैसे वो जितना मेटल उसमें यूज़ करते हैं, राइट, क्या वो 10 रुपए का जो नोट है उस पर जो इतना मेटल यूज है क्या उसका वैल्यू इतनी होती है क्या? नहीं होती। जो हम लोग यू नो प्लास्टिक मनी हम यूज़ कर रहे हैं आजकल, जो ATM हम यूज़ करते हैं, क्या उस ATM के प्लास्टिक का उतना वैल्यू होता है क्या जितना ATM के कार्ड के वैल्यू होता है? नहीं होता, राइट। पहले के ज़माने में क्या था स्टूडेंट्स, लाइक we used to you know consider money as you know gold, सिल्वर, हम इसको मनी मानते थे, एंड विट हैड लॉट ऑफ यू नो रियल वैल्यू ऑल्सो, उनके पास अपना रियल वैल्यू भी होता था, राइट। लेकिन नोट्स एंड क्वाइंस एंड आजकल मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसीज में ऐसा नहीं है, बिकॉज वी हैव लैक ऑफ रिसोर्सेज ऑल्सो, तो इसलिए हम लोगों ने मॉडर्न फॉर्म्स ऑफ करेंसी को डेवलप किया है इन दैट केस। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम NTSC पॉइंट ऑफ व्यू डियर स्टूडेंट्स, नाउ ध्यान रखना, द रुपी और द करेंसी नोट्स, ऑल द करेंसी नोट्स एक्सेप्ट यू नो एक्सेप्ट 1 rupees नोट, आई विल डिस्कस फर्दर, करूंगा मैं बात इस पर, यू नो द करेंसी नोट्स आर इशूड बाई द रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ऑन बिहाफ ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट और द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, राइट, भारत सरकार के बदले में, राइट, RBI नोट को जारी करती है। नाउ वी शुड नो सम यू नो इन्फॉर्मेशन अबाउट RBI द स्टूडेंट्स, RBI वॉज इस्टेब्लिश्ड ऑन 1st of April 1935, ऑन द अप्रैल फुल, राइट, अप्रैल फुल डे के दिन 1935 को कोलकाता में RBI को इस्टेब्लिशमेंट किया गया था, दैट मीन्स टूडे ओनली, राइट। नाउ इट वॉज नेशनलाइज्ड ऑन 1st January 1949 एंड इट वॉज कंसिडर्ड एज द नेशनल बैंक ऑफ इंडिया और द बैंक ऑफ यू नो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। नाउ वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, 1 rupee नोट इज इशूड बाई मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, 1 rupee नोट इज इशूड बाई द मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस एंड द 1 rupee नोट हैज अ साइन ऑफ फाइनेंस सेक्रेटरी एंड अदर देन 1 rupee एवरी करेंसी इज इशूड बाई द यू नो RBI एंड इट हैज द साइन ऑफ यू नो गवर्नर ऑफ RBI एंड हु इज द गवर्नर ऑफ RBI राइट नाउ? यस, शक्तिकांत दास, राइट। सो डियर स्टूडेंट्स, दिस वॉज द ऑल अबाउट योर मनी। इन नेक्स्ट वीडियो वील टॉक अबाउट क्रेडिट। ओके, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। थैंक यू।